नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे ये प्रॉब्लम आया है म्यूटेट ड्यू टू कॉपीराइट क्लेम। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं और इसमें भी वही प्रॉब्लम आया है म्यूटेट ड्यू टू कॉपीराइट क्लेम। लेकिन अगर आप तीसरा वाला देखिएगा तो इसमें कोई भी क्लेम वगैरह नहीं आया है। ये स्टोरी हम तुरंत लगाए हैं, तो किस तरह से ये प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे यही आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। आप लोग देख सकते हैं ये मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ऐसा नहीं है कि जो इस स्टोरी में भी सॉन्ग लगाए हैं नया वाला में उसमें कोई दूसरा सॉन्ग है। जो पहला वाला स्टोरी में सॉन्ग है वही तीसरा वाला में सॉन्ग है। मतलब पहला वाला स्टोरी और तीसरा वाला स्टोरी का सॉन्ग सेम है, लेकिन पहला वाला में ये म्यूटेड ड्यू टू कॉपीराइट आया है, लेकिन तीसरा वाला में नहीं आया है। तो चलिए शुरू से हम आपको बता देते हैं कि किस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दो ही स्टोरी है। पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोनों में कॉपीराइट आया हुआ है। तो सबसे पहला स्टेप क्या करना है चलिए ये जान लेते हैं। तो इससे पहले हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं कि मेरे पास फेसबुक लाइट भी है और उसमें भी ये प्रॉब्लम आया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा गाना बजता है उसके बाद बंद हो जाता है, उसमें भी सेम प्रॉब्लम है। अभी तक ये सॉल्व नहीं हुआ है। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि किस तरह से सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब आप लोग ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले फेसबुक ओपन कर लिया और यहाँ पे ये प्रॉब्लम आया तो यहाँ पे 3 डॉट में यहाँ पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जैसे 3 डॉट में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे सबसे नीचे में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा समथिंग वेंट रॉन्ग। तो इसी ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं म्यूटेड ड्यू टू कॉपीराइट क्लेम लिखा हुआ है। तो यहाँ पे फिर से 3 डॉट में क्लिक करके यहाँ पे समथिंग वेंट रॉन्ग में क्लिक करना है और यहाँ पे कुछ इस तरह से प्रोसेसिंग होगा, थोड़ा सा वेट करना है और उसके बाद कुछ इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको 2 ऑप्शन मिलेगा, तो दोनों में से कोई भी क्लिक कर सकते हैं। हम नीचे वाला क्लिक करते हैं, आप लोग को जो क्लिक करना होगा कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हम नीचे वाला क्लिक किए हैं, कुछ इस तरह से यहाँ पे आ चुका है और यहाँ पे सारा प्रॉब्लम लिख देना है। यहाँ पे देख सकते हैं जो प्रॉब्लम आ रहा था म्यूटेड ड्यू टू कॉपीराइट क्लेम, और यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे आपको स्क्रीन में शो हो जाएगा कि क्या क्या लिखना है। उसको यहाँ से कॉपी कर लेना है या आपको लिख लेना है, उसको पूरा यहाँ पे पेस्ट कर देना। तो यहाँ पे हमको पूरा दिखा देते हैं कि क्या क्या लिखना है और इसी तरह से आपको पूरा लिख देना है। तो जैसे इसको लिख दीजिएगा उसके बाद हम आपको बता देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पूरा लिख दिए हैं। इसको आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं ताकि आप लोग को डिस्क्रिप्शन में लगा देंगे और वहाँ से आप कॉपी कर लीजिएगा। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे और यहाँ पे आपको दिखा देते हैं, पढ़ के सुना देते हैं कि क्या क्या लिखा हुआ है। तो सबसे पहले लिखा हुआ है डियर फेसबुक टीम। चलिए यहाँ पे हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। अगर आप अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। क्या कर रहे हैं भाई, लाइक कर दीजिए। तो यहाँ दिखा हुआ है डियर फेसबुक टीम, वेन एवर आई पुट द स्टोरी इन फेसबुक विद द सॉन्ग देन आई फेस द प्रॉब्लम ऑफ कॉपीराइट क्लेम एंड देन म्यूजिक ऑफ द क्या लिखा हुआ उसके आगे स्टोरी इज म्यूटेड देन प्लीज सॉल्व दिस प्रॉब्लम एंड देयर इट इज़ रिटेन समथिंग लाइक दिस म्यूटेड ड्यू टू कॉपीराइट क्लेम। तो ये प्रॉब्लम को लिख दिए यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे ये कुछ इस तरह से यहाँ पे है और यहाँ पे जो शेयर्स भेजने वाला जो है यहाँ पे हम भेज दिया। तो यहाँ पे बोल रहा है थैंक्स फॉर इम्प्रूविंग, ऐसे कुछ लिखा हुआ है। तो ये सबमिट हो चुका है। तो ये तो पहला तरीका हुआ है। और अगर आपको इस तरीके से सॉल्यूशन नहीं हुआ है तो अब आपको हम दूसरा तरीका बता देते हैं, उससे तो आपका सॉल्यूशन हो ही जाएगा। तो सबसे पहले तो अगर अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं लाइक कर दीजिए। और 1000 सब्सक्राइबर मेरा पूरा होने वाला ही है, तो अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, इतना तो यकीन रखिए। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर में चले जाना है और फेसबुक का अगर कोई अपडेट वगैरह आएगा तो अपडेट कर लेना है। अपडेट आया ही हुआ रहेगा अगर ये प्रॉब्लम आपको आ रहा है तो सबसे पहले तो अपडेट कर लेना। अगर आपका अपडेट नहीं आ रहा है तो फिर भी आपको क्या करना है कि फेसबुक का ऐप इन्फो में जाके क्लियर ऑल डाटा क्लिक करके फिर से लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे आपको हम अपडेट कर लिए फेसबुक का और यहाँ पे चलिए जान लेते हैं कि अब आगे क्या करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो एक फोटो हम सेलेक्ट कर लेते हैं और आपको हम यहाँ पे एक म्यूजिक लगा के दिखाते हैं। तो किस तरह से लगाना सारा चीज अभी देख लीजिए ध्यान से। तो यहाँ पे हम फोटो सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे एक म्यूजिक सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हम एक स्टोरी लगाते हैं। यहाँ पे जो स्टोरी में जो म्यूजिक में हमको प्रॉब्लम आ रहा था जिसमें म्यूटेड ड्यू टू कॉपीराइट दिखा रहा था, तो वही म्यूजिक को हम सर्च करके यहाँ पे लगा रहे हैं ताकि आप लोग को यकीन हो जाए। तो यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट कर लिए, यहाँ पे हो चुका है, यहाँ पे हम म्यूजिक लग चुका है। तो इसको हम यहाँ पे कुछ इस तरह से कर ले रहे हैं और यहाँ पे आवाज़ कम कर रहे हैं ताकि कॉपीराइट ना आ जाए। तो यहाँ पे हम इसको लगा दिया। उसके बाद हम शेयर में क्लिक करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसेसिंग हो रहा है, तो थोड़ा सा वेट करना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये स्टोरी लग चुका है और यहाँ पे 1 मिनट हो चुका है, लेकिन फिर भी ये प्रॉब्लम नहीं आया है। तो 3 मिनट हो चुका है, देख सकते हैं आप लोग, ये सॉल्व हो चुका है। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। मिलते हैं।